नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज ये ब्लूटूथ स्पीकर हमारे पास ठीक होने के लिए आया है। इसमें चार्ज नहीं हो रहा है। ये चार्जिंग जैक यहाँ पर टूट गया हुआ है। इसको हम रिपेयर करेंगे, दूसरा जैक लगाएंगे, इसका कवर हटाएंगे। उसके बाद ये स्क्रू है, यहाँ पर ये स्क्रू खोलने होंगे। ये स्क्रू मैंने खोल लिए हैं पहले ही। इसको ऐसे खींच करके हम इसको खोलेंगे। दोस्तों ये हमने खोल लिया है। दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये जैक यहाँ पर लगेगा, लेकिन ये जैक यहाँ पर लगाने में ये प्रिंट पूरे उखड़ गए हैं। अब ये वाला जैक अगर हम लगाते हैं इसमें, तो ये जो बचे खुचे जो प्रिंट हैं ये भी उखड़ जाएंगे। तो इसके लिए हम ये वाला जैक लगाएंगे। ये वाला जैक यहाँ पर तो लग नहीं सकता है। इसके लिए हम दूसरा छेद करेंगे। छेद करके हम ये अच्छी तरह से इसको लगा देंगे। दोस्तों ये वाला जैक जो है ये अच्छा चलता है। तो इसमें इसको लगाने के लिए हम इसमें तो ऐसे करके यहाँ पर छेद बना देते हैं। ये छेद करके हम इसमें जैक लगाएंगे। दोस्तों इसको लगाने के लिए हम इसमें ये वाला तार जोड़ेंगे। दोस्तों ये वाला तार अगर हम जोड़ते हैं, इसको जोड़ने में जो ये यहाँ पर प्रिंट हैं मोटा हो जाता है तार, तो ये प्रिंट फिर उखड़ जाते हैं। इसके लिए हम इसमें ये जम्पर वायर जो मोबाइल में अधिकतर यूज होता है, ये वाला जम्पर वायर हम इसमें लगाएंगे। तो पहले इसमें हम होल करेंगे। दोस्तों यहाँ पर होल करके फिर इसको कनेक्टर हम लगा करके इसमें हम सोल्डर करेंगे। तो इसमें छेद कर लेता हूँ दोस्तों, उसके बाद मैं आपको फिर दिखाता हूँ। दोस्तों इसमें सोल्डिंग आयरन से मैंने अच्छी तरह से इसमें छेद कर लिया है। इसमें ये फंसाने के लिए इस होल में अच्छी तरह से चला जा रहा है। तो इसको हम और इसमें भी मैंने ये जम्पर वायर लगा लिया है। इसको हम इसके होल के अंदर डाल करके अच्छी तरह से इसको फिक्स कर लेते हैं। दोस्तों जैक अच्छी तरह से मैंने फंसा लिया है, इसमें टाइट कर दिया है। अब इसको हम सोल्डर करेंगे। तो दोस्तों सोल्डर करने के लिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों इस जैक में जो ये बाईं तरफ का जो ये वाला पॉइंट है ये पॉजिटिव होता है, और उसके बाद जो ये दाहिनी तरफ वाला जो पॉइंट है इसमें नेगेटिव होता है। ये पॉजिटिव, ये वाला नेगेटिव। तो ऐसे ही अगर इसमें ये वाला जैक हम ऐसे लगाएंगे तो इसमें ये वाला पॉइंट ये पॉजिटिव और ये वाला नेगेटिव, तो इसी हिसाब से हम लगाएंगे। ये जो ये लाल वाला वायर है ये लाल वाले वायर को इसमें जो जम्पर लगा है इसको हम पॉजिटिव में लगाएंगे।
दोस्तों इसमें अच्छी तरह से इसके मुंह में शोल्डर लगा लेते हैं, तो वहाँ हमें तार सोल्ड करने के लिए हमें थोड़ा सहूलियत हो जाएगी। दोस्तों इसको हम माइक्रो आयरन से लगाएंगे। जो ये वाला पॉइंट है, ये वाला तो यहाँ पर गया हुआ है, इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं। दोस्तों ये वाला मैंने लगा दिया है। अब ये दूसरे वाले को जो ये नेगेटिव वाला है इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने लगा दिया। अब इसमें एक बार हम चार्जर लगा के देख लेते हैं। दोस्तों ये रेड एलईडी जल गई है, चार्ज हो रहा है। इसको हम एक बार फिर चालू करके भी इसको हम देखेंगे ऑन करके। इसके बाद इसको हम ग्लू से अच्छी तरह से इसको हम पक्का कर लेंगे। दोस्तों हम इसको फेविक्विक से भी हम इसको लगा सकते हैं। यहाँ पर फेविक्विक हम लगाएंगे। दोस्तों फेविक्विक मैंने डाल दिया है। इसके बाद एक बार इसको हम चालू करके भी देखेंगे। दोस्तों इसका कवर मैं लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बजा करके इसको दिखाऊंगा। ये अच्छी तरह से दोस्तों देखिए चार्ज हो रहा है। तो हम इसको भी बजा करके भी हम इसको दिखाएंगे ऑन करके। Celebrate the music with Yorato wireless speaker. Bluetooth mode. Connected. दोस्तों ये म्यूजिक प्लेयर हमारा ठीक हो गया है। दोस्तों ऐसी वीडियो मैं आपको इसमें देता रहता हूँ अपने चैनल में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे दोस्तों तो लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों एक कमेंट इसमें ज़रूर लिखिएगा। थैंक यू दोस्तों।